एरिया में एक घर में जहाँ सीनियर सिटीजन रहती है वहाँ पर वो आरोपी लोगों प्रेस करते हैं और वहाँ पर जाके केबल दुरुस्ती का बहाना करके घर में घुसते हैं और चोरी करते हैं। जैसे अशोकपुर में एक घर में दो आरोपी घुस गए थे केबल दुरुस्त करने के बहाने से, और वो महिला का घर में से वो 2 तोले का चेन वो ले गए थे। टेक्निकल इन्वेस्टिगेशन हमारी जो डिटेक्शन की टीम है, ये संजय पाटिल है और सब डिटेक्शन की टीमों ने टेक्निकल एविडेंस पर वो इंफॉर्मेशन निकाल के 2 आरोपी को अरेस्ट किया और उनके पास से वो चेन रिकवर कर दिया। जो आरोपी है उनका बैकग्राउंड क्या है और केबल रिपेयर का बहाना क्यों बनाते हैं? सीनियर सिटीजन जब जो घर में देख रहते हैं उनके घर में जाके वो उनको बताते हैं कि केबल दुरुस्त करना है। और ये जो आरोपी है, 2 आरोपी अरेस्ट किए हैं, गणेश करावडे, साईनाथ गायकवाड़, इनके खिलाफ तकरीबन 10 गुने दाखिल है। कितने लोगों की गिरफ्तारी की गई? 2 लोगों की गिरफ्तारी इसमें रिकवरी में चेन, अंकी और 2 चेन और 1 अंकी रिकवरी। क्या लोग वारदात से पहले इलाके के रेकी करते थे? हाँ, वो ऐसे